Hello there, guys. This is Tosif Ahmed and I'm your Warangal biker. So, today we're gonna talk about the importance of lubing the chain, especially O-ring chains, right? So, when you don't have any proper alternative, it's better to at least use gear oil or fresh engine oil instead of literally letting the chain run completely dry. And you mostly see many motorcycles having a rusted chain, so that's literally going to worsen with time and eventually lead to chain breakages and sometimes like drastic drop in fuel efficiency. So I bought servo HP 140 gear oil. Like, it's actually good, for O-rings when you are unable to have access to sprays. कभी कभी आप ये यूज़ कर सकते हो, ऐसा नहीं कि बिल्कुल भी नहीं यूज़ करना है, आप यूज़ कर सकते हो। क्योंकि मैंने मेरी यामाहा FZ 2011 मॉडल की चेन को 45,000 किलोमीटर्स चलाया था। सिर्फ मैंने सामने की स्प्रॉकेट चेंज की थी, राइट, पीछे की स्प्रॉकेट एंड द चेन वाज कम्प्लीटली स्टॉक। सो बोलने का मतलब ये है कि लुब्रिकेशन इज़ इम्पॉर्टेंट। हाँ, थोड़ा बहुत ओरिंग पर हल्का सा इफेक्ट पड़ता है। अगर मैं लिटरली स्प्रेस यूज़ करता तो हो सकता था 50,000 किलोमीटर तक आ सकती थी, कोई बात नहीं। लेकिन अभी मेरी होंडा CB350 RS है, सो कुछ अमाउंट में आप ये लगा सकते हो। इट्स नॉट लाइक आप कंप्लीटली अबैंडन कर दो लगाना, ऐसा नहीं है, आप लगा सकते हो ये। लेकिन इसके लिए प्रॉपर आपको इक्विपमेंट होना ज़रूरी है। जैसे ये होते हैं ना अक्सर कि लुब्रिकेशन कैसे करना है। कई लोग चेन को मोटरसाइकिल का इंजन टर्न ऑन करके उंगली से लगाने जाते हैं ऑयल एंड दे इवेंचुअली लूज देयर फिंगर। सो इट्स वेरी इंपॉर्टेंट दैट ऐसे स्प्रेइंग कैंस आप यूटिलाइज करो, राइट। ये होता है लाइक 118 ml, राइट, 1/4 पिंट, तो अप्रॉक्सीमेटली 118 to 119 ml होता है। सो इसको आप दूरी से रख कर आप स्प्रे कर सकते हो एंड इट्स एक्चुअली इफेक्टिव। कई बार ये डिबेटेबल होता है कि 90 यूज़ करें या 140। देखिए 90 इज़ ऑल्सो गुड, 140 इज़ ऑल्सो गुड। 90 क्या है, थोड़ा सा पतला होता है, ये थोड़ा सा गाढ़ा होता है, सो ये चेन को ज़्यादा चिपक कर चलता है। क्योंकि मैंने मेरी FZ को यही यूज़ किया था, राइट, एंड इवन पल्सर 180 ओरिंग चेन्स भी 140 ऑयल या फिर ऐसे ही 90 गेयर ऑयल से काफ़ी अच्छा चलती हैं। सो अभी मैं इसको इसमें डालूँगा, राइट, एंड ऐसे मैंने 2 खरीदे थे, नॉट जस्ट 1। अभी इसमें भी मेरे को डालना है 2। जब भी मैं भर कर रखूँगा तो मुझे बड़े कैंस नहीं मिल रहे थे, सो अराउंड 240 ml होंगे 2 मिलाकर। सो आराम से लाइक मेरे को 1 महीने तक चल जाएगा। बिकॉज डिस्टेंस पे बेस करके आपको लूप नहीं करना है, कंडीशन। जैसे आप बारिश में अक्सर चला रहे हो, सो 120, 140, 150 किलोमीटर्स को भी लूप करना पड़ सकता है। डोंट जस्ट ट्राई लूपिंग द चेन अराउंड लाइक 700, 800। वो काफ़ी लॉन्ग हो जाता है एंड चेन को डैमेज भी कर सकता है। एंड ऑलवेज इंश्योर दैट यू क्लीन द चेन प्रॉपरली। सो वन ऑल्टरनेटिव फॉर दैट इज़ यूजिंग केरोसिन और डीजल, राइट। काफ़ी ठीक ठाक होते हैं। मैंने मेरे FZ को यही किया था, 45,000 किलोमीटर चलाया था मैंने। पल्सर की चेन 20,000, उसके बाद तो मैंने बाइक बेच दी थी। तो बोलने का मतलब ये कि ऑलवेज ट्राई यूजिंग अ चेन स्प्रे। इफ़ यू आर अनेबल टू गेट अ चेन स्प्रे देन यू कैन ऑल्सो यूज़ दिस इज़ अ गुड ऑल्टरनेटिव, राइट। एंड मेरे को ये 320 रुपीज़ का पड़ा था, ऑल्दो इसका MRP लाइक 365 है। सो होलसेलर से अगर आप लेंगे तो आपको थोड़ा दाम कम पड़ेगा इसका। सो दैट्स इट फॉर द डे पीपल। ऑल राइट, राइड सेफ, गॉड ब्लेस एंड टेक केयर। एंड इफ यू हैव एनी डाउट्स रिलेटेड टू Honda CB350 RS और एनीथिंग, यू कैन जस्ट फील फ्री टू कमेंट डाउन एंड डू सब्सक्राइब टू माई चैनल। एंड और एक चीज़ मैं बोलना चाह रहा था कि एक्सेसिव स्प्रेइंग आपको नहीं करना है। क्योंकि अगर आप एक्सेसिव स्प्रे करेंगे तो ये जाकर रिम पर स्पिल होगा। कभी कभार बहुत ज़्यादा अगर कर देंगे तो डिस्क की तरफ हल्का सा गिर सकता है, विच कैन लीड टू पुअर ब्रेकिंग। सो उतना तो नहीं डालेंगे कोई भी, थोड़ा सा आप लूप कर सकते हैं, बट प्रिडोमिनेंटली मेनली आपको ना चेन स्प्रे ही यूज़ करना है। नहीं मिलने पर कभी कभार ये भी आप यूज़ कर सकते हैं, एक सब्सटीट्यूट के जैसा आप रख सकते हैं। ऑल राइट, सो गुड बाय, गॉड ब्लेस, टेक केयर एंड राइड सेफ एंड डू सब्सक्राइब टू माई चैनल। एंड जैसे मैंने बोला था, आपको अगर कुछ भी क्वेश्चन है Honda CB350 RS या फिर डोमिनार या ह्योसंग के बारे में, यू कैन फील फ्री टू कमेंट डाउन बिलो। गुड बाय। So the final question is, which one should I be using for my motorcycle? Well, gear oil or chain spray? Well, it depends. देखिए, अगर आपका बजट ठीक है, अगर आप
इन्वेस्ट करते हो अपनी बाइक के लिए और आप उसको माइंड नहीं करते हो कि ज़्यादा पैसे स्पेंड करें, देन चेन स्प्रे इज़ द बेस्ट। एंड ऑनेस्टली बेनिफिट्स के तौर पे भी चेन स्प्रे काफ़ी बेटर है, बिकॉज ज़्यादा स्पिलेज नहीं होता है चेन स्प्रेस पर। लेकिन अगर आपका बजट कम है, क्योंकि ये लगभग आपको 300 रुपीज़ में 320 में आ जाएगा, ऑनलाइन पर 301 302 ऐसे ही कुछ आ जाएगा विद डिलीवरी चार्जेस। इट डिपेंड्स ऑन द ब्रांड्स। अगर आप HP का ऑर्डर करेंगे तो आपको 310 में कुछ आएगा। सो गियर ऑयल अपना काम डेफिनेटली करेगा, क्योंकि जैसे मैंने बोला था, मैंने मेरे FZ16 मतलब FZ16S जो थी 2011 मॉडल, मैंने 3 साल में उसको 45,000 किलोमीटर्स चलाया था। तो मैंने सिर्फ उसको गियर ऑयल ही ज़्यादा यूज़ किया था, स्प्रे तो मैंने हार्डली कभी यूज़ किया होगा। सो डेफिनेटली अपना काम तो करेगा, चेन स्प्रॉकेट की लाइफ को भी एनहांस करेगा। सो इट डिपेंड्स, जैसे मैंने बोला था, आपको ज़्यादातर चेन स्प्रे के लिए ट्राई करिए अगर आपको हैवी ऑन द पॉकेट लग रहा है, क्योंकि ये ना लॉजिकली आई थिंक ये ऑलमोस्ट ये 600 रुपये का आता है। ओके, जैसा आप देख सकते हैं यहाँ पर, राइट। थोड़ा महंगा होता है, ये उसके आधे दाम में आपको आ जाता है, राइट। दैट इज़ हाउ इट इज़। सो इफ़ यू हैव एनी क्वेश्चंस, फील फ्री टू कमेंट डाउन बिलो। राइट सेफ, गॉड ब्लेस एंड टेक केयर।